दोस्तों अभी अभी लड्डू नहाया है। नहाने के बाद में चट्टू उससे मिलने के लिए आ रहा है। तो अभी आप देखेंगे कि चट्टू आ गया है और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि हम लड्डू और चट्टू की दोनों की एक साथ डेडिकेटेड वीडियोस बनाएं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अभी जो लड्डू है वो टावल के लिए लड़ रहा है, उसे अपनी टावल चाहिए। तो चट्टू पूरा 9 महीने का हो गया है, तो इसलिए आज उसका बर्थडे भी है, तो इसलिए बैलून लगा के और वो घूम रहा है। उस चट्टू को बैलून से खेलना बहुत ही पसंद है, तो अभी इसीलिए वो बैलून के साथ में खेल रहा है। तो दोनों के दोनों टावल के लिए लड़ रहे हैं। और अब नेक्स्ट वीडियो, इसके अंदर लड्डू खर्राटे ले रहा है और अभी अपने कमरे में लगा हुआ है खर्राटे लेने में। तो ये किसी को सोने नहीं देता है। इतनी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आ रही थी कि मुझे लगा कि इसको रिकॉर्ड करके आपको सुनाना चाहिए कि डॉग कितने तेज़ खर्राटे लेता है और ख़ासकर लड्डू कितनी तेज़ खर्राटे ले रहा है। दोस्तों यदि आपको ऐसे ही वीडियोस पसंद है तो हमें ज़रूर बताइएगा। और आप ये भी बताइए कि हम लड्डू का ब्लॉग चैनल बनाएं, कि चैनल पर हम ब्लॉगिंग भी स्टार्ट करें। और आपको किस तरीके की वीडियोस पसंद है ज़रूर बताइएगा।